इंजन से आवाज चेक करें जरा। ये आवाज आपने गौर से सुन ली होगी। अब इसका फॉल्ट हल करते हैं, ये आवाज क्यों आ रही है और किस वजह से आ रही है। गाड़ी का इंजन बंद करते हैं। सबसे पहले जो चेक करने वाली चीज है वो इस गाड़ी का इंजन ऑयल। दूसरे नंबर पे जब रास्ते में गाड़ी आ रही तो कस्टमर से इन्होंने जब गाड़ी का कूलेंट चेक किया तो ढक्कन इनसे गिर गया नीचे, तो ये अल शरीफ ऑटो पे पहुंचे, इनकी गाड़ी के इंजन से आवाज आ रही। अभी चेक करने वाले हैं क्या मसला है। सबसे पहले तो हम ऑयल स्टिक बाहर निकाल के इसका इंजन ऑयल चेक करेंगे। स्टिक लगा दी, पूरी साइड से चेक करें, पूरी लग गई है, ठीक है। अभी इसको बाहर निकालते हैं। इंजन ऑयल चेक करना सबसे पहला काम है। ले जी, इंजन ऑयल गाड़ी के अंदर मौजूद ही नहीं, ठीक है। तो ये जो इंजन के अंदर से आवाज आ रही है ये इंजन ऑयल ना होने की वजह से आ रही है। तो इंजन ऑयल इस गाड़ी का बिल्कुल ख़त्म हो गया है। तो अभी गाड़ी के मीटर के अंदर ऑयल वाली लाइट आ रही थी, तो इन्होंने सोचा गाड़ी हीट हो गई है। गाड़ी का कप खुला तो रास्ते में गिर गया। जब ये यहाँ पे पहुंचे हमने चेक किया गाड़ी के अंदर इंजन ऑयल मौजूद ही नहीं था। तो अपनी गाड़ी का इंजन ऑयल वक्त पर चेंज करें और अच्छा चेंज करें। अल शरीफ ऑटो के। अल्लाह हाफिज़।